हेलो गाइस, खान ऑटो वर्क में आपका स्वागत है। आज आई हुई है हमारे पास में एक्टिवा 125 सीसी, जो कि इसमें बहुत ही ज़्यादा आवाज़ आ रही है। आगे फेस से फेयरिंग से आवाज़ आ रही थी इसकी लाइट के पास से। तो मैं आपको दिखा देता हूँ, जो कि हम जैसे उतराई चढ़ाई में होते हैं कई बारी, और जैसे हम चलाने लगते हैं वैसी हमारी लाइट आवाज़ करती है धड़ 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 की बहुत ज़्यादा। तो इसके जो प्लास्टिक के नक्के होते हैं साइड के लॉक, ये टूट जाते हैं, इसके घिस जाता है, तो इसलिए आवाज़ करने लगता है। ये लाइट जैसे हम स्कूटी फर्स्ट टाइम जैसे स्टार्ट करेंगे, लेके चलने वाले होते हैं, जैसे एक्सीलेटर देते हैं, वैसे ही आगे धड़ धड़ फड़ फड़ की आवाज़ आती है। तो इसका आज मैं आपको आसान से तरीका बताने वाला हूँ। बहुत ही सस्ता जुगाड़ हो जाएगा अपना। हमारे को कोई फेयरिंग चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, कुछ नहीं है। ये देख सकते हैं सीनियर कंपनी की मैंने रबड़ ली है कुछ। ये स्प्लेंडर वगैरह के हैंडल में रबड़ लगती है, जो कि 17 नंबर के नटों पे कसी जाती है। इस रबड़ का प्रयोग करके हम अपनी फेयरिंग की आवाज़ को बिल्कुल ख़त्म कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल सा जुगाड़ है। 20-30 रुपये की आपको रबड़ मिल जाएगी ये। और इसको हम शीशे के ऊपर इस तरीके से ऐसे लगाएंगे, और जब हम इसको टाइट करेंगे तो इससे हमारी नीचे वाली फेयरिंग हमारी टाइट हो जाएगी, जो कि आवाज़ नहीं करेगी। तो मैं इसको फटाफट से लगा देता हूँ इस पर। एक हमारे इस साइड में हमने ये लगा दी है। और अगर आपको ये रबड़ नहीं मिलती है बाई चांस, वैसे तो हर कहीं मिल जाती है, अवेलेबल हो जाती है हर मैकेनिक के पास में, बाई चांस आपको कहीं नहीं मिलती है, तो एक्टिवा या जुपिटर TVS जुपिटर होती है, उसके प्लग के ऊपर एक रबड़ लगती है कैप के ऊपर, जिससे पानी वगैरह डस्ट वगैरह जाने से रोकती है, प्लग के हेडप्टर के ऊपर। तो उसकी भी आपको एक रबड़ ले लेनी है, जैसे कि ये मैंने आपको दिखा दी है। आपके पास में अगर ये है तो आप इससे भी अपनी फेयरिंग की आवाज़ रोक सकते हैं। तो ये मैंने लगा दी है और सारा कुछ हमारा ओके हो चुका है। अब ना यहाँ से हिल रहा है, ना हमारा वो हिल रहा है साइड वाला, ना ये हिल रहा है, ना ये हिल रहा है। दोनों हमारे बिल्कुल ओके हो चुके हैं। अब करते हैं साइड जो फेयरिंग का ग्लास होता है लगा हुआ, फेयरिंग का ग्लास शीशा। अब इसका करते हैं, इस पर हमारे को डबल टेप ले लेनी है। कई बंदे इसमें गत्ता फंसा रखते हैं अंदर, वो ऊपर से उठा रहता है, फिर अच्छा नहीं लगता है सामने से। तो इसमें हमारे को डबल टेप ले लेनी है। कहीं किसी कार वाली वर्कशॉप पे मिल जाएगा, मैकेनिक की वर्कशॉप पे आपको आसानी से मिल जाएगी। थैंक यू। वीडियो अच्छा लगे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें।